الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عن امير المؤمنين ابي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى ما هاجر اليه ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. چونکہ آج ہماری حدیث درس حدیث کے سلسلے میں آج ہماری پہلی حدیث ہے اور یہ حدیث حضرت امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی کتاب صحیح بخاری کی سب سے پہل میں لکھی ہے اور سب سے شروع میں لکھی ہے اور اس کے جو فضائل ہیں وہ ہم آج کے اس درس میں بیان کریں گے. چونکہ جتنے بھی اعمال ہوں چاہے وہ دین کے لحاظ سے ہوں یا دنیا کے لحاظ سے, اگر ہم حقوق اللہ میں دیکھیں یا حقوق العباد میں دیکھیں تو ہر عمل کی جو روح ہے اور ہر عمل کا جو بنیاد ہے وہ نیت ہے. جیسے ہم دیکھیں کہ انسانی جسم ہے, انسانی جسم کے اندر اللہ تعالیٰ نے مختلف اعضاء بنائے. اللہ رب العزت نے, ہم مثال لے لیں, آنکھیں بنائیں اور آنکھوں سے ہم دیکھتے ہیں, اسی طرح کانوں میں قوت سماعت ہے اور اسی طرح ہم اپنے جو ناک ہے اس سے سونگتے ہیں, زبان سے چکھتے ہیں, ہاتھ سے پکڑتے ہیں, پاؤں سے چلتے ہیں, اور یہ ساری چیزیں ہم دیکھیں تو یہ روح پر قائم ہیں. اگر انسان کے بدن کے اندر روح ہو تو یہ ساری چیزیں کام کر سکتی ہیں. اگر خدا نخواستہ روح ہی نکل جائے تو اس میں دیکھنے کی صلاحیت نہیں رہتی. اور اسی طرح ہم دیکھیں کہ ہمارے کان ہیں وہ سنتے ہیں, لیکن اگر روح نہ ہو تو ہمارے کان بھی نہیں سن سکتے, ہمارے پاؤں چل نہیں سکتے, ہمارے ہاتھ پکڑ نہیں سکتے. تو پتہ لگا کہ ہر چیز کی جو ہمارا جو جسم ہے اس میں تمام چیزوں کی جو بنیاد ہے اور تمام چیزوں کا جو ڈھانچہ کھڑا ہوا ہے اور قائم ہے, اور یہ جو انسان کا 5 یا 6 فٹ کا جسم ہے, یہ جو اس کی جو نقل و حرکت ہے, تو اس کے اندر بنیادی کردار, بیسک کردار روح کا ہے. اگر روح نکل جائے تو تمام چیزیں اس میں کسی طرح بھی کام نہیں کر سکتی. اسی طرح جو انسان کے اعمال ہیں اور انسان کے اعمال کے ساتھ ساتھ انسان کے جو افعال ہیں اور انسان جو دنیا میں عبادات کرتا ہے, جو نیک اعمال کرتا ہے, ان سب کی جو روح ہے وہ ہے نیت. اب امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ انما الاعمال بالنیات, کہ تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. اور یہاں پر ہمیں یہ بات بھی سمجھ لینی چاہیے کہ اگر ہم کوئی عمل کر رہے ہیں اس میں ہمارا عمل کا طریقہ بھی ٹھیک ہے اور اس میں ہم خالصتاً جو ہے تو اللہ کے لیے نہیں کر رہے تو وہ ہمارا عمل رد ہے. بے شک وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر ہو بظاہر, لیکن اگر حقیقتاً دل میں ہمارے اندر تقوی اور للہیت اور اللہ کا ڈر نہ ہو اور اللہ کے لیے وہ عمل نہ کیا جائے تو وہ بیکار اور بے سود ہے. اب ہم نماز کی مثال لے لیں تو نماز کے فرائض میں بھی اگر دیکھا جائے, ایک تو ہے شرائط نماز, پھر ہیں ارکان نماز. تو ہم شرائط نماز میں بھی دیکھیں تو نماز کے جو ارکان ہیں وہ ادا کرنے سے پہلے جو شرائط ہیں اس میں بھی جو بیسک چیز ہے وہ ہے نیت. اگر انسان فجر کی نماز پڑھ رہا ہو اور وہ
जोहर की नियत कर ले तो उसकी नमाज कबूल नहीं, क्योंकि नियत हर चीज की बुनियाद है। और हम दुनिया में देखें कि हम अगर ज़कात दे रहे हैं, बेशक लाखों रुपए खर्च कर रहे हों, और पहाड़ के बराबर अगर हम सोना भी खर्च कर दें, लेकिन उसमें अगर हमारी नियत खालिस नहीं, हमारे दिमाग नियत में अगर फतूर आ गया, तो फिर वो सारा का सारा बेसूद हो जाएगा। तो इसलिए हमें हर काम में जो है तो अपनी नियतों को टटोलना होगा। अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे इसकी तशरीह भी फरमाई कि इन्नमल अमालु बिन्नियात व इन्नमा लिकुल इम्रिइन मा नवा, जो जिसकी नियत करेगा वो उसको पा लेगा। फमन कानत हिजरतहु इलल्लाहि व रसूली, चूंकि ये हदीस अल्लाह के पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हिजरत का वक्त था उस वक़्त उसके बाद जो है बयान की, तो वो मुसलमान जो हिजरत कर रहे थे, जो महाजरीन थे, उसमें उनमें एक शख्स ऐसा भी था कि जिसको एक औरत ने निकाह का पैगाम भेजा था, और उसने ये उसके साथ शर्त भी रखी थी कि आप अगर मदीना आ जाएं तो मैं आपके साथ निकाह कर लूंगी। तो चुनाचे वो चले गए, उनका निकाह हो गया। तो अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि फमन कानत हिजरतहु इलल्लाहि व रसूली, जिसने अल्लाह और उसके रसूल की खुशनुदी के लिए हिजरत की, फहिजरतहु इला मा हाजरा इलैही, तो इसकी हिजरत जो है तो वो उसी के लिए होगी। और दूसरी बात जो फरमाई कि वमन कानत हिजरतहु लिदुनिया, जिसने दुनिया के लिए हिजरत की, युसीबुहा अव इमरातिन, या किसी औरत के लिए की, तो इसी तरह अगर किसी ने जिस चीज की नियत की तो उसको पा तो लेगा, लेकिन उसके अंदर अगर लिल्लाहियत और अल्लाह का डर नहीं है, अल्लाह के लिए वो काम नहीं किया, बज़ाहिर बेशक अल्लाह के लिए हो, एक आदमी नमाज पढ़ रहा है अल्लाह के लिए है, रोजा रख रहा है अल्लाह के लिए है, बज़ाहिर तो यही नजर आ रहा है, लेकिन अगर उसकी हकीकत कुछ और हो और उसके दिल में कुछ और हो, तो यकीनन वो अमल जो है तो वो रद्द हो जाएगा। जैसे इमाम शाफी रहमतुल्लाह ताला अलैह और इसी तरह इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इसकी बड़ी प्यारी तशरीह की। वो फरमाते हैं कि तमाम आमाल का एक तहाई हिस्सा जो है तो वो नियत है। आमाल इंसान दुनिया में जितने भी कर ले, लेकिन उसमें जो बेसिक चीज है वो है नियत। और हम अगर कुरान पाक में देखें तो अल्लाह रब्बुल इज्जत कुर्बानी का हुक्म जो फरमा रहे हैं, लन यनालल्लाह लुहुमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक्वा मिनकुम, कि ऐ लोगों, आपका मुझ तक ना ही खून पहुंचता है ना गोश्त पहुंचता है, जो पहुंचता है वलाकिन यनालुहु तक्वा मिनकुम, आपके दिल की बात मुझ तक पहुंचती है कि आपका दिल क्या कह रहा है, क्या आपका दिल वाकयातन मेरे लिए है या लोगों को दिखाने के लिए। तो इसलिए आज के इस दर्स में हम अपनी इस जेन में इस बात को पक्का और पुख्ता कर लें और इसको जेन नशीन कर लें कि तमाम आमाल का दारो मदार नियतों पर है। अगर नियतें ठीक हो जाएं तो फिर हमारा एक जर्रा बराबर भी हो सकता है कि हमारी मगफरत और बख्शिश का सबब बन जाए, लेकिन अगर हमारी नियतों में फतूर आ गया और खराबी आ गई, तो फिर हमारा ओहद पहाड़ के बराबर भी अगर हम कोई अमल करेंगे तो वो फिर रद्द है, वो अल्लाह रब्बुल इज्जत के हाँ मकबूल नहीं होगा। तो इसलिए कदम कदम पर, चूंकि आजकल फितनों का ज़माना है और मुख्तलिफ किस्म के शैतानी ख्यालात और नफसाती जो इंसान की नफसानी ख्वाहिशात हैं, वो मुख्तलिफ बातों पर, मुख्तलिफ चीज़ों पर आदमी को उबारती हैं। अगर आज के दौर में कोई नेक आमाल भी करता है तो उसके जहन में ये ज़रूर पैदा होता है कि भाई मुझे कोई देख ले, मुझे कोई नेक कह ले और मुझे जनाब कोई अच्छा कह ले, तो ऐसे मौके पर हमें क्या करना है। ऐसे मौके पर अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका हल भी हमें बतला दिया कि अगर खुदा ना ख्वास्ता आप में दिखलावा आ गया है, आप में तकब्बुर आ गया है, तो आप अमल जो अमल करें उस अमल के शुरू में इस्तग़फ़ार करें और फिर दरमियान में इस्तग़फ़ार करें, फिर आखिर में इस्तग़फ़ार करें, तो ऐसी अमल के ऊपर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबूलियत की मोर लगा देते हैं। तो इसलिए
आज के दर्स को मुख्तसर करते हुए अपने ज़हन में हम इस बात को पुख्ता कर लें कि तमाम आमाल का दारो मदार नीयतों पर है, और जनाब अगर नीयतें ठीक हो गई तो हमारे आमाल भी ठीक, वरना अगर हम 100 साल भी आमाल करते रहें, ज़कात भी दिए, रोज़े भी रखे जनाब, नमाजें भी पढ़ी, सब कुछ किया, अगर हमारे अंदर दिखलावा आ गया और हमारे अंदर गुरूर, तकब्बुर और ये चीज़ें आ गईं, तो फिर उसका यकीनन कोई फ़ायदा नहीं होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अपने नियतों की इस्लाह करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।